हेलो किड्स, आज का हमारा क्राफ्ट है हॉर्स का क्राफ्ट। हॉर्स का क्राफ्ट बनाने के लिए हमें क्या चाहिए? डिफरेंट कलर के चार्ट पेपर। ठीक है, तो पहले जो हमें बनाना है वो हॉर्स के नीचे के पार्ट के लिए है, जहाँ पे हम हॉर्स चिपकाएंगे। उसके लिए आपको एक छोटा सा इस तरीके से सर्कल को कट आउट करना है। ये पेपर आपको फोल्ड करके करना है। ये सब कटआउट आप याद रखिए, आपके पेरेंट्स करेंगे, आपको सीजर यूज़ नहीं करना है। ठीक है पेरेंट्स, ये सब कटिंग आपको करना है। तो आपको पहले इस तरीके से पेपर को फोल्ड करना है और फिर यहाँ पे जो फोल्ड का भाग है इस तरीके से आपको यहाँ पे दो सर्कल की लाइन ड्रॉ करनी है और फिर सीजर से कट कर लेनी है। फिर हॉर्स बनाने के लिए हमें ये जो फोल्ड किया है पेपर, उसको हम इस तरीके से बनाने के लिए क्या करेंगे? ये जो स्केल है, एक स्केल का आप इस तरीके से साइज़ रख सकते हैं और ये जो थिकनेस है उसकी, वो भी स्केल की ही रखिए ताकि आपका अच्छे से कटआउट निकले। तो फिर नीचे आपको एक रेक्टेंगल बनाना है और फिर ऊपर के भाग में एक स्क्वायर बनाना है, जैसे कि जब ये यहाँ पे दूसरे लेग का पार्ट है वहाँ पे आप स्केल रखेंगे तो यहाँ से ये हॉर्स का जो हमें कटआउट करना है यहाँ पे फिनिश हो जाएगा। यहाँ से आपको ये पार्ट कट कर लेना है। ठीक है, देखिए इस तरीके से आपको ये वाला पार्ट कट कर लेना है ताकि आपको इस तरीके से हॉर्स का कटआउट मिले। ठीक है, अभी हॉर्स के जो हेड के हेयर होते हैं, इसके लिए आपको ब्लैक स्ट्रिप में से इसी तरीके से पेपर फोल्ड करना है और फिर सीजर से ऐसे छोटे छोटे कट करने हैं ताकि आपको हेयर मिल जाए। फिर टेल के लिए भी आपको इसी तरीके से करना है। एक स्ट्रिप लेनी है ब्लैक कलर की और फिर सीजर से लॉन्ग कट करने हैं। और फिर लेग के लिए 4 छोटी स्ट्रिप। और सैडल के लिए भी आपको यही करना है। जो फोल्ड किया हुआ पेपर है उसको यहाँ पे फोल्ड के जो पार्ट है वहाँ पे रख के आपको एक छोटा सा सेमी सर्कल बनाना है और सेमी सर्कल के जो फ्रंट में बीच में जो पार्ट आता है वहाँ पे आपको ऐसी लॉन्ग लाइन ड्रॉ करनी है और फिर उसको कट कर लेना है। जब आप कट करोगे तब आपको इस तरीके से सैडल मिलेगा और इसमें भी सीजर से 2 कट लगाने हैं। ठीक है, तो ये बन गया हमारा सैडल। अभी हम हॉर्स को बनाएंगे। पहले आपको हॉर्स को लेना है, फिर ये जो पार्ट है इसको इस तरीके से नीचे फोल्ड करना है और यहाँ पे लाइन कर लेनी है। फिर से ओपन करना है, फिर यहाँ से ओपन करना है, फिर आपको नीचे की ओर घुमाना है और फिर बंद कर देना है। ये हो गया हमारे हॉर्स का फेस। ठीक है, मैं आपको दूसरी बार दिखाती हूँ कैसे बनाना है उसका फेस। ये जो पार्ट है इसको हम इस तरीके से पहले फोल्ड करना है, आपकी अपोजिट साइड फोल्ड करना है। फिर इसको ओपन करना है, फिर आपकी साइड इसको इनसाइड टर्न करना है और फिर क्लोज कर देना है। रेडी? चलो अभी हम हेड के जो हेयर होते हैं उसको चिपकाएंगे।
ये रहे उसके हेड के हेयर। देखिए इस तरीके से। ठीक है, फिर हम चिपकाएंगे इसके ईयर्स। ईयर्स आपको ट्रायंगल शेप में कट कर लेने हैं, 2 ईयर्स। ओके, ये हो गए इसके ईयर्स। ठीक है, अभी हम लगाएंगे उसकी पूंछ। ये हो गई उसकी पूंछ। ठीक है, फिर आएगा सैडल। इसे बीच में ग्लू लगा के आपको सैडल कवर कर लेना है हॉर्स के बॉडी के ऊपर, दोनों साइड, वन साइड एंड अदर साइड। ओके, अभी हम बनाएंगे उसके लेग। लेग के लिए हमने 4 छोटी छोटी स्ट्रिप कट की थी। देखिए इस तरीके से आपको इस साइड भी यही करना है। ओके, अभी जो हमने ये सर्कल कट किया था, ये हॉर्स इस तरीके से आपको चिपकाना है। ओके, इस तरीके से आना चाहिए। तो जब आप नीचे इस तरीके से सर्कल लेग के साथ ज्वाइन करोगे तो ये इस तरीके से रेडी हो जाएगा। ठीक है, ये देखिए इस तरीके से। यहाँ पे फेस के आगे आइस बनानी है। इस तरीके से। ठीक है, ये हो गया हमारा हॉर्स रेडी। आपको भी इसी तरीके से इसके वीडियोस और फोटो ज़रूर भेजने हैं। थैंक यू।